ये मौसम की बारिश, ये बारिश का पानी, ये पानी। Ganyan schon याद दिन में कौन सी फिल्म जागी हुई देखो सामने ये रास्ते में कुत्ता बैठा हुआ है जैसे काटेगा भी ये देखो इसकी शक्ल से देख रहे हो जैसे लगता है भी काट लेगा। वेलकम टू माय फर्स्ट व्लॉग। जैसे कि आप देख रहे हैं यार मैं हम हर रोज की तरह वीडियो बनाते हैं यार फनी वीडियो, लेकिन हमारे पास आज टाइम नहीं था यार। आज पता है आपको हम स्टूडेंट हैं, कॉलेज से आते हैं लेट आते हैं कि टाइम होता नहीं है, और एक दोस्त है दो तीन वो काम पे जाते हैं, इसलिए मैंने सोचा आपको अभी अपना शहर का माहौल दिखाता हूँ। यहाँ बादल छाए हुए हैं, हर तरफ खूबसूरत बहुत ही प्यारा सीन है। चलो शुरू करते हैं, 1 2 3 गो। ये देख रहे हैं कितना प्यारा माहौल है हमारे शहर में, बादल छाए हुए हैं हर तरफ बादल ही बादल। और ये देखा ये रास्ते में कुत्ता बैठे हुए जैसे काटेगा अभी ये देखो इसकी शक्ल से देख रहे हो जैसे लगता है भी काट लेगा। आप भी बताएं कि कहाँ कहाँ बारिश है, हर जगह यहाँ बारिश है। ये देखें माहौल देखें कितना खूबसूरत ना। ये है शाका डॉन का बहुत बड़ा फैन, ये देखो भागा जा रहा है, किधर जा रहा है शाका डॉन, ये चला ही गया है। और मैं इंटरनेट पर आया हुआ था, यहाँ बच्चे खेल रहे थे जैसा कि आप देख रहे हैं, और ऊपर ये देखो माहौल है, ऊपर का कितना खूबसूरत माहौल है। ये बच्चे इन्होंने इधर भी नेट लगाया, इन्होंने इधर लगाया, फिर बच्चे खेलते थे। आज की वीडियो यही तक थी, फिर कल मिलेंगे इंशाल्लाह अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय और अपना पूरा ख्याल रखने, बाय बाय।